मैं तो लव मैरिज करवाऊं। What is this? What langta? I do love marriage. Okay. No more discussions. Yes. कुछ अच्छा जज नहीं। चुगली चल रहा है गाइस, as you can see। धानों काटे लगला है। देखिए बालों में कुछ ये लगा हुआ है। Because this lady is very busy lady. दिन भर काम एंड काम। तो जो भी लेडी हमसे शादी करेंगी वो इन सब कामों से आपको गुजरना पड़ेगा। एज यू कैन सी देख सकते हैं। गुड आफ्टरनून सबको। आज है 3 तारीख। अभी थोड़ा देर पहले जस्ट उठे हैं। अभी आ रहा है विवेक, तो सोच रहे जाएंगे अभी वो जो गाड़ी लिया है उसका सर्विस करवाने, तो उसी के लिए हम जस्ट वेट कर रहे उसका कब आएगा कब नहीं आएगा। अभी थोड़ा देर पहले कॉल किया था, बोला था कि रेडी होकर रहो, आ रहे हैं, चल रहे हैं बाइक का सर्विसिंग करवाने के लिए। तो रेडी है। और ऊपर से मेरा भी एक काम था, इनकम बनवाना था, तो उसी में उसका एफिडेविट करवाना पड़ता है, जो कि हम लोग का ब्लॉक से होता है, गोला से। अब वो कब आएगा उसी का वेट कर रहे हैं। अब आता है उसके बाद चलेंगे। गोला वोला थोड़ा दिखाते हैं आप लोग को कि आई हैव नो मनी। अभी हम रुके हैं, देखिए फाटक में। फाटक में क्यों रुके हैं? क्योंकि माँ चौदह गेट बंद कर दिया है। इधर पहाड़ का आप लोग थोड़ा सा इन्होंने देखिए। ये रहा गाड़ी, इसका सर्विसिंग होगा, सर्विसिंग वाला। Tomorrow for sure. ठिठर गए रे खाई के कमला पसंद। ये आप लोग को हारूगढ़ स्टेशन दिख रहा होगा। बल्लंगा से हारूगढ़ में शिफ्ट नया घर बनाया दोस्तों। ये पान खाने के चक्कर में पान खा रहे थे हम लोग बरलंगा में, हम लोग का ट्रेन छूट गया, उसकी वजह से हम लोग हारूगढ़ आना पड़ा। 10 मिनट लगा, ज़्यादा नहीं। हम लोग राइडर हैं और खून भी निकला है थोड़ा, देखिए इधर।